जी, मेरा नाम खुशीराम है। मैं अलवर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान का रहने वाला हूँ। मेरे को जुकाम के साथ ही कफ बनने की बहुत ज्यादा समस्या थी। मैंने मार्क होम्योपैथिक से दवाई ली। 1 महीने की दवा से ही मेरे को पूरा आराम हो गया। अब मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। क्या क्या सिम्टम्स आते थे आपको पहले? जी, मेरे को जुकाम हो जाती। जुकाम होने से मेरे को कफ ज्यादा बनता था, सबसे ज्यादा तो ये। उसके बाद पूरे शरीर में, हाथ पैर में दर्द रहता था पूरे शरीर में। अब बिल्कुल मैं दोनों तीनों समस्याओं से बिल्कुल हाँ। और हर 10-15 दिन के अंदर मेरे को जुकाम, हर 8 दिन के अंदर ही जुकाम हो जाती थी मेरे को। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, जुकाम से मतलब ये कफ बन जाता था आपको? हाँ, कफ ज्यादा बनता था। ठीक, धन्यवाद।